हमारा ओ एक्स ऑक्स। ओ का फोनिक साउंड क्या है? ओ। और एक्स का क्या होता है? एक्स। आधा का देखो हम लिखते कैसे हैं इसको? ए आधा क और स, एक्स ऐसे लिखते हैं ना। इसका हम क्या लिखेंगे? ऐसे लिखेंगे एक्स। इसमें क और स ही लिखेंगे, ओ एक्स ऑक्स। ऑक्स ऐसे बोलते हैं हमने, ओ एक्स ऑक्स। अब इसका हम लिखेंगे ऑक्स, वी ओ एक्स वॉक्स, एफ ओ एक्स फॉक्स, एम ओ एक्स मॉक्स, आगे है पी ओ एक्स पॉक्स और ओ एक्स ऑक्स। ऑक्स माने बैल होता है। अब ये देखो पी ओ एक्स बी ओ एक्स बॉक्स, एफ ओ एक्स फॉक्स, एम ओ एक्स मॉक्स, पी ओ एक्स पॉक्स, ओ एक्स ऑक्स। फिर है अगला ओ वाई। ओ का फोनिक साउंड ओ और वाई का य, तो क्या बन गया? ओए। ओ वाई ओए, बी ओ वाई बॉय, जे ओ वाई जॉय, टी ओ वाई टॉय। ठीक है, इसके हम 3 ही लिखेंगे बस। अब हम इसे दोबारा से पढ़ते हैं। ओ वाई ऑय, बी ओ वाई बॉय, जे ओ वाई जॉय, टी ओ वाई टॉय। अब इसको आप ऐसे ही आप सब बच्चे आज बोल बोल के लिखेंगे और साथ साथ पढ़ते जाओगे तो आपको साथ साथ लर्न भी होता जाएगा। ओके।